स्वागत है हमारे एक और न्यू वीडियो में। तो आज हम आपको इस वीडियो में 100+ साउंड इफेक्ट देने वाले हैं, तो आप लोग बिना स्किप किए देखिएगा। इससे आपको बहुत सारा बेनिफिट मिलने वाला है। पहला हो गया कि आपको साउंड इफेक्ट का नाम याद हो जाएगा। कहीं पर भी आपको साउंड इफेक्ट लगाना होगा तो आपको याद पड़ेगा कि यह साउंड इफेक्ट डाउनलोड किए थे, और लास्ट में आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक भी डाल देंगे, जिससे आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं सारे साउंड इफेक्ट। तो चलिए देरी नहीं करते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं।